हे गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे अपने किसी भी कॉन्टैक्ट की रिंगटोन को कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे यदि आपका गर्लफ्रेंड या फिर डैडी का फोन आए तो आप उस पर अलग से रिंगटोन सेट कर सकते हैं। जब उनका अगली बार फोन आएगा तो आपको उस रिंगटोन से पता चल जाएगा कि उन्हीं का फोन है। तो फ्रेंड्स, ये आप कैसे कर सकते हैं, आज हम इसी बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए लेट्स स्टार्ट द वीडियो। इसके लिए सिंपल से आपको अपना डायलर ओपन कर लेना है। डायलर ओपन करने के बाद आप जिस भी नंबर पर ये करना चाहते हैं, रिंगटोन कस्टमाइज करना चाहते हैं, उस नंबर के आगे आपको एक एरो का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको उस एरो वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। एरो वाले ऑप्शन पर टैप करने के बाद यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इंटरफेस ओपन होने के बाद जब आप इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे, या तो आपको यहाँ थ्री डॉट ऑप्शन पे क्लिक करके ऑप्शन मिल जाएगा, नहीं तो आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे आपको चार ऑप्शन मिलेंगे। चार ऑप्शन मिलने के बाद इसमें आपको एक ऑप्शन दिखाई होगा डिफॉल्ट रिंगटोन, आपको इस पर टैप कर देना है। इस पर टैप करने के बाद आपको यहाँ बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आप कोई लोकल रिंगटोन डाल लगाना चाहते हैं, जैसे कोई आपकी रिकॉर्ड फाइल हो या फिर आपकी म्यूजिक हो, तो आप यहां से क्लिक करके उसको ले सकते हैं। बट अगर यहां पर आप फोन में से कोई डिफॉल्ट रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो आपको यहां पर बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं, आप यहां पर टैप करके उसको सेट कर सकते हैं। अब ये हमारी यहां पर रिंगटोन है, सेट हो चुकी है। अब आपको सीधे यहां से बाहर चले जाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी यहाँ रिंगटोन चेंज हो चुकी है। फेयरी लैंड हमने लगाई थी, वो यहाँ पर लिखी आ गई है। तो फ्रेंड्स, अब आगे से जब भी इस नंबर से हमारे पास कॉल आएगा तो यहाँ पर सबसे अलग रिंगटोन, ये वाली रिंगटोन आपको इस नंबर से कॉल पर सुनाई देगी, जिससे कि आप समझ जाएंगे ये किस पर्टिकुलर व्यक्ति का फोन आया है। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही आप भी किसी भी पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट पर ये रिंगटोन को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपके लिए वीडियो यूजफुल होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, नहीं तो डिसलाइक करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।